हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय चैनल। और उम्मीद करती हूँ आप लोग सब ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ। तो आज मैं आपको खर्राटे कम करने की योगा बताऊंगी। तो जिसको खर्राटे आते हैं वो तो सो ही नहीं पाता है, जिसके आस पड़ोस के जो सोते हैं आसपास में वो बेचारे भी रात भर सो नहीं पाते हैं। तो ये बहुत रिस्की होता है, तो इसलिए आपको सोने से 10-5 मिनट पहले करना है। और ये देखिए, कम से कम 10 बार करेंगे। हाथों को सीधे करेंगे और कानों पे लगाएंगे, गर्दन को पीछे की तरफ मोड़ेंगे इस तरह से, और हम्मी की आवाज निकालेंगे। फिर रुक जाएं, फिर करें। इससे क्या होगा कि हमारा जो पैसिफिक एरिया है ये खुल जाता है। ये बहुत रिस्की होता है, तो इसलिए सबके साथ शेयर करें। थैंक यू सो मच मेरी वीडियो वॉच करने के लिए।